Morning children. Children, have you learned the phonic sound of each letter? If yes, then very good. Today we will learn the importance of vowel sound. You know that we have 5 vowels: A, E, I, O, U. How many vowels it is? There are 5 vowels. Each vowel have 2 sound. One short sound and second is long sound. Do you know children? Without vowel we cannot make any word. Vowel give shape to the words. इसका मतलब है जो कोई भी ऐसा वर्ड नहीं है इंग्लिश में जिसमें वॉवेल यूज नहीं होता हो. हर वर्ड में कोई ना कोई वॉवेल यूज होता ही है. नाउ लुक द एक्टिविटी एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड. बच्चों, अब हम इसमें यहाँ देखेंगे शॉर्ट साउंड एंड लॉन्ग साउंड. इस कॉलम में मैंने शॉर्ट साउंड को लिखा है और इस कॉलम में लॉन्ग साउंड को. विच लेटर इज इट? A. First letter and first vowel. What is this? C-A-P. Cat. Is it a word? Yes, this is a word. You can see over here one consonant, then vowel, then consonant. अब ये क्या बन गया? Cat. एक कॉन्सोनेंट फिर वॉवेल और कॉन्सोनेंट को मिला के हम लोग शॉर्ट साउंड बनाते हैं. सेम थिंग सी हियर. R-A-I-N, rain. When we read this word, then it produce long sound. Read again. R-A-I-N, rain. Rain means बारिश. ये A का शॉर्ट साउंड है और ये A का लॉन्ग साउंड है. इसमें वन वॉवेल A यूज हुआ है और इसके बिटवीन में आप देखिए 2 वॉवेल यूज है. ए साउंड लाइक दिस, लॉन्ग ए. ओके, अंडरस्टूड? इसी तरह हम अब ई साउंड को देखेंगे. दिस इज शॉर्ट साउंड ऑफ ई एंड दिस इज लॉन्ग साउंड ऑफ ई. B-E-D, वन कॉन्सोनेंट, देन वॉवेल, देन कॉन्सोनेंट. B-D, bed. Here you see J-E-E-P, jeep. One consonant in between 2 vowels, then P. It is long sound, jeep. Okay? अब यहाँ पे I को देखते हैं. This is I vowel. S-I-T, one consonant, then vowel, then consonant. This is short sound of I, sit. R-I-C-E. आप इस वर्ड में देखिए 2 वॉवेल का यूज हुआ है, I and E. दिस इज लॉन्ग साउंड. रीड दिस वर्ड, राइज. दिस इज शॉर्ट साउंड, दिस इज लॉन्ग साउंड. अब फिर हम O को देखते हैं. O, दिस इज वॉवेल. B-O-X, box, consonant, vowel, consonant. Here you see B-O-O-K, book. Here used in between 2 vowels. Here one vowel, here 2 vowel. This is short sound and this is long sound. Now come to the U. U, consonant, vowel, consonant. S-U and sun. शॉर्ट साउंड में हम क्या कहते हैं? एक कॉन्सोनेंट लेटर लेते हैं, फिर वॉवेल, फिर कॉन्सोनेंट. इस तरह से हम शॉर्ट साउंड बनाते हैं. और लॉन्ग साउंड में क्या होता है? उसमें 2 वॉवेल का यूज होता है. इसको पढ़ते हैं तो पता चलता है. C-O-U-N-T, काउंट. यू नो, रीड दिस वर्ड, काउंट. इट इज लॉन्ग साउंड ऑफ वॉवेल U. चिल्ड्रेन, नाउ लुक मोर साउंड ऑफ A वर्ड्स. ओके, सी हियर, दिस इज A. These are A sound words. So you have C-A-T, cat. Cat means बिल्ली. आप इसी तरह से एक वॉवेल, एक कॉन्सोनेंट और आगे में वॉवेल, पीछे वॉवेल और बीच में कॉन्सोनेंट लगा के वर्ड बना सकते हैं. जैसे कि C-A-T, cat. एक और बनाते हैं, हम देखते हैं. जैसे C-A
R. This is C-A-T cat, C-A-R car. यहाँ भी आप देख सकते हैं एक कॉन्सोनेंट है, एक वॉवेल है, एक कॉन्सोनेंट है। इस तरह से आप शॉर्ट साउंड बना सकते हैं। B-A-T बैट, इस तरह B-A-L, यहाँ पे बिटवीन में एक वॉवेल यूज़ किया गया है, दोनों साइड कॉन्सोनेंट। आप यहाँ इस तरह से और भी आप बना सकते हैं, जैसे B-A-Z बैग। आप इस तरह से कॉन्सोनेंट, वॉवेल कॉन्सोनेंट से कई सारे वर्ड बना सकते हैं। दीज आर शॉर्ट साउंड ऑफ वॉवेल A. Children, now see more word long sound of A. See here, R-A-I-N, rain. आप इसमें देखेंगे दो वॉवेल का यूज हुआ है, A और I. When we read this word like this, R-A-I-N, rain, it is long sound of A. See here, T-A-I-L, tail. T-R-A-I-N, train. And this is N-A-I-L, nail. These are long sound of A. आज आपने सीखा है short sound of A and long sound of A words. Understood? आप इसको घर पे खुद से बनाने की प्रैक्टिस करेंगे। Thank you.